تن بیل پی خور اڑو پختو شتنا زما خپل اڑو پی خور کے پی او ٹائم کے چز سٹوڈنٹ و منو ما اڑ کے د چز دل تا کور جوڑ کم دل تا پاتش او دا د زوزو پختو من دل تا زدکڑا کنی زو خپل خپل پشتنیم او په پښتو ډېر ټینګ یم په پښتو مې دلته زده کړه او داسې مې زده کړه چې بیا دا پښتو په ما مینه او زه په دې پښتو مینه زما په خپله په پېښور کې صحابه کې مردان کې چرسده کې بی خان کې کواټ کې تر وزیرستانه پورې دسه کله نشته چې زما په کې مرګري نه د وړوکوالي مرګري نه دا گواہی په دې افتاباد کې منصره کې دسه نه چې تش د په دې طرف ته په هغه طرف همشتا زموږ ټول واړو واړو په کالجونو کې او دغه خلکو د دغه تحصیلونو او د دغه زیلو او موږ ټول دسه راوچت شو دسه رالوی شو لکه په یو کور کې چې رالوی شو نو ماته خدای شته پېښور نه دی آ پېښور نه ښکاري کور ښکاري زه په خپل کور راغلی یمشي نتی والا خبره او زه نه منم زه په پښتو ټول پاکستان به اوري نو به دې کول پاکستان پښتو نه اوري زه چې په کوټه کې ما په بلوچي کې خبرې کړې زما ډېر ارمان دی چې زما سندي او پنجابي هم زده وی او همدغه شان دی ما په هغه ژبو کې هم خبرې کولې دا ټولې زموږ ژبې دي دا ټولې زموږ ژبې دي پاکستان قدرت انسان څلور خانې دوړه په انسان دپاره ایښې دي او په پاکستان کې هم څلور صوبې ایښې دي نو لکه د انسان دوړه په هره خانه کې د پاکستان هم په دې څلورو صوبو کې خپلې خپلې ژبې دي او ډېرې خوږې ژبې دي هغه که د شاه لطیف په صورت کې په سندې کې د بابا غلام فرید په صورت کې سرای کې او په پنجابۍ کې او د خوشحال بابا ذکر چې نه وشي نو ظلم به ځکه پښتو او بې د بابا د ذکر دا خو نشي کېدی که نه په ښکاره نارې وه هم چې خوله یې راکړه نو په ښکاره وایو چې په پښتو کې خبرې کوو نو مونږ خو په دې باندې ډار نه کوو او که بلوچی او که براهوی وي دا ټولې ژبې زموږ خوږې دي ورسره زموږ د اردو مینه چې کومه ده هغه د تړون په حواله ده زموږ قومي ژبه ده مونږ له یو بل سره تړي سړی به د خیبري او که د کراچۍ او که د ګوادري او که د منډي باودین او که د سرګودي د یو بل سره تړلي په دې اردو ژبه دي زمون نه د اردو سره تعصب دی او نه صدا سے ضد دی ورس دا زمون خپل ژبه ده او دا ژبې دغه یو حیوان ناطق جوړ کړی دی او دا حیوان ناطق ځکه ورته وایي چې دی هغه واحد حیوان دی چې د آواز په بنیاد د یو بل سره خبرې اترې کولی شي دا صلاحیت سپی سره نشته زناور سره نشته دغه صلاحیت صرف او صرف حضرت انسان سره ده او د دغه صلاحیت په بنیاد د یو بل سره نفرت او تعصب نه کوي قربت کوي نزدېکت کوي تړون کوي نو زمام دغه درخواست ده چې دغه تړون دغه نزدېکت د ژبو په بنیاد باید مونږ نزدې راولي نه چې د دې په بنیاد مونږ لرې کی لرې تو باید په دې کې نه اب میں باقی ماندہ پاکستان کے لیے اردو میں بات کر لیتا ہوں کافی میں نے پشتوں میں میرے خیال میں گفتگو کر لی ہے حالانکہ اس کی چاشنی اتنی ہے کہ میرے دل نہیں کر رہا تھا کہ میں اس میں رکوں اور پشاور شہر کا میں مشکور ہوں پشاور شہر نے بچپن سے میری شخصیت کی جو تراش ہے میری شخصیت میں آج جو کچھ ہوں وہ اللہ کی رحمت فضل اور اس خطے کی برکت سے ہوں اس خطے میں جب میں کیڈٹ کالج کو ہارٹ آیا تو یہیں آپ کے آس پاس کے لوگ تھے جو ایک بے سہارا کم مائگی کے تحت کم وسائل کے تحت
एक नईफ कमज़ोर सा मैं लड़का था, और उस लड़कपन में वादी पेशावर ने, पख्तूनख्वा ने मुझे गोद लिया, मुझे अपनाया। और वो अपनापन जो था, जो मैंने पहले दिन कैडेट कॉलेज को हार्ट में आके महसूस किया, वो अपनापन मेरी रूह से निकल नहीं रहा। मैं जितना भी चाहूँ अपने अंदर से पख्तूनख्वा को निकालना, पख्तूनख्वा रच बस गया है। और ये सफ़र जो इस मोहब्बत का, इस खत्ते से, इस खत्ते के लोगों से, इसकी ज़बान से, इसकी सकाफत से, गली गली से, महल्ले महल्ले से, गांव गांव से, सवाबी। अब मैं अगर आपको, मुझे कोई कहे ना कि जी मैं सवाबी कहूँ, तो मेरा दूसरा सवाल होता है कि अलग कम के लिए द तरह कहना वाले तर तर चोटाला और अपोरे द इसमाइला न वाले तर डागे पोरे दस एकले न दे पके ब्याज अमा मरगरी नहीं। मुझे ये महसूस नहीं होता कि मैं यहाँ का रिहायशी नहीं हूँ। मैं अगर बलूचिस्तान में पदरी शनाख्त के हवाले से नस्ल दर नस्ल ज़ाहिर हैं हमारे यहाँ गाँव का, अपने कबीले का, इलाके का, एक कुर्बत मुख्तलिफ अंदाज में रहती है। अगर मैं तर्क वतन करता तो सबसे पहला मस्कन मेरा होता पेशावर। पेशावर के अलावा मैंने कहीं नहीं जाना था। और खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल, खैबर पख्तूनख्वा के लोग, खैबर पख्तूनख्वा का की कंट्रीब्यूशन पाकिस्तान के वफाक में बड़ी मुख्तलिफ अंदाज में हुई। आप बड़े अनोखे लोग हैं, आप बड़े मुख्तलिफ लोग हैं, और आपका अनोखापन, आपका मुख्तलिफ, मैं मुख्तलिफ फोरम्स पे ये बात करता आया हूँ, मैंने इन लोगों में मेहनत देखी है, मैंने इन लोगों में सदाकत देखी है, मैंने इन लोगों में हिम्मत देखी है। ये टेररिज्म और दहशतगर्दी अगर किसी और सूबे को फ्रंट लाइन के तौर पे उसका सामना करना पड़ता, पता नहीं वो क्या करता। आप लोगों ने जिस जवामर्दी से, जिस हिम्मत से इन दरिंदों का मुकाबला किया है, माशरे का कोई ऐसा सेक्शन नहीं है, ऐसा हिस्सा नहीं है जिसने आगे बढ़कर इसका मुकाबला किया ना और उससे मुतासिर ना हुआ। यहाँ पर कई बेवाएं मुझे सुन रही होंगे, कई यतामा सुन रहे होंगे, कई ऐसे वालदैन होंगे जिनको औलाद का दर्द अपने कांधों पे लेकर पता नहीं किस कैफियत में गुजर गए हों, उस दर्द, उस चुबन को अल्फाज के जरिए बिल्कुल बयान नहीं किया जा सकता। लेकिन यही वो लोग हैं, मैं समझता हूँ, जिन्होंने पाकिस्तान के मुस्तकबिल को बुनियाद फराहम की। यही वो लोग हैं जिसने इसकी फाउंडेशन को फिर से खड़ा किया। आज हम सुबह हाजिर हुए सिफत गयूर की कब्र पे फातिहा पढ़ के। हम ये पैगाम देना चाहते थे, बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये लोग तनख्वाह लेते हैं और उन तनख्वाहों के बदले में अगर जान दे भी देते हैं तो क्या होता। मैं वहाँ उनके पहलू पे कब्र के, उनके कदमों के पास खड़े होकर सोच रहा था कि कौन सी तनख्वाह अब ये पा रहे है वहाँ पर। सिफत साहब, मैं शर्मिंदा हूँ, वो तनख्वाह मैं आपको दे नहीं पा रहा। एक ही तनख्वाह है जो हम इन लोगों को दे सकते हैं, और वो है एहतराम, रेवरेंस, इज्जत। वो भी पता नहीं जो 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 मकाम उनका है वो हम दे सके या न दे सके। हम कौन होते हैं इनको ये तनख्वाहें देने वाली, इनको तो तनख्वाह खुदा खुद दे गया और हुक्म जारी कर गया कि इनको मरा हुआ मत कहो। तुम लोगों को शऊर ही नहीं है, तुम लोगों को इदराक पता ही नहीं है। मुझे कह रहा है कुरान, आपको कह रहा है कुरान, जो सांसें ले रहा है इस वक्त, उनसे मुखातिब है।
कि मैं इनको रिस्क देता हूं। जी जरूर जरूर, मैं सिर्फ ये कंक्लूड करते हुए चलूं कि उनकी तनख्वाह खुदा खुद अदा कर रहा है और वो कह रहा है कि इनको मैं रिस्क देता हूं, इनको तसलसल के साथ मैं रिस्क पहुंचा रहा हूं। यानी तुम जो यहां सांस लेने वाले लोग जो अपने आप को जिंदा समझ बैठे हो और दूसरों को मुर्दा समझ बैठे हो, तुम इनकी तनख्वाह की परवाह न करना, इनकी तनख्वाह की जिम्मेदारी मेरी खुद है। इस सिफत साहब का नाम मैंने इस्तिहारे के तौर पे लिया। सिफत पेशावर का बेटा था। इस पेशावर के बेटे ने पेशावर पे ही जान दी और जिस खुददारी और बहादुरी का इस्तिहारा वो बन गया, इस जैसे 90,000 लोग हमारे गए। और बदकिस्मती से हमारे यहाँ इस कुर्बानी को बाज़ औकात मुख्तलिफ जावियों की वजह से, मैं किसी भी चीज़ को और इस अहम कुर्बानी को किसी छोटे सियासी नुक्ते नज़र से जोड़ना नहीं चाहूँगा, बदकिस्मती से ये जो कौमी हीरो थे, ये जो हमारे रूह के दालान को रिप्रेजेंट कर रहे थे, नुमाइंदगी कर रहे थे, इनको हमने एक ऐसे ब्लैक होल में धकेल दिया कि हमें पता ही नहीं लग रहा है कि इन लोगों का किरदार हमारे माशरे में, हमारे माशरे की तश्कील में, हमारे माशरे को बुनियादें फराहम करने में, खड़ा करने में, फंक्शनल करने में किरदार क्या था इन लोगों का। इन्होंने तकमील, ये निश्तर साहब का भतीजा जिसने तख्लीक़ पाकिस्तान में किरदार अगा किया, इन्होंने खून दे के तकमील पाकिस्तान की उसमें कंट्रीब्यूशन की। हम एक बहुत ही अजीर बन सकते हैं अगर बनना चाहें। पाकिस्तान का ख्वाब एक बहुत बड़ा ख्वाब था और उसकी ताबीर भी इतनी आसान नहीं है, उसके लिए हर किस्म की कुर्बानी देनी पड़ती है, माल की, जान की, औलाद की, और फिर अपने मुस्तकबिलों को महफूज किया जाता है। कोई एक नस्ल होती है जो कुर्बानी देती है और अपने सैकड़ों नस्लों को आबाद कर जाती है। यह फैसला अब हमने करना है कि क्या हम एक कुर्बानी तो मोर और लेस एक नस्ल की हम दे चुके हैं, लेकिन क्या आने वाली नस्लों को महफूज भी कर पाए हैं कि नहीं। यह इतनी बड़ी कुर्बानी, 90,000 आदमी मुंह में आते हैं। मैं फिर आपको अर्ज कर रहा हूं कि इनके बच्चे हैं, बेवाएं हैं, वालदेन हैं। मैं तो सिर्फ चंद जुमले यहां अदा कर रहा हूं, ये जिंदगियां हैं। इन्होंने रोजाना की बुनियाद पे अपनी अपनी आगोश में, अपनी अपनी महदूद वसाइल के साथ इस जिंदगी को बिताना भी है और गुजारना भी है। ये बड़ा मुश्किल काम है, इतना आसान काम नहीं है। हम में से बाज औकात लोग कहते हैं मैं टैक्स क्यों ज्यादा दूं, लोगों ने जाले दे दिए, टैक्स नहीं देना चाहता। कोई कहता है कि चोरी करना भी उसका हक है, कोई कहता है स्मगलिंग करना भी उसका। ये किस तरह का माशरा और रियासत हम तश्कील देने जा रहे हैं? एक तरफ 90,000 लोग अपनी जाने दे रहे हैं और दूसरे तरफ लोग हक के स्मगलिंग मांग रहे हैं। इस तरह चल सकता है? आपसे मैं पूछ रहा हूं, ये जिंदगी इस तरह होनी चाहिए? ये सवाल मैं छोड़ रहा हूं। हम अपने तर्ज तालीम देख लें, हम अपने तर्ज जिंदगी देख लें, हम अपना तर्ज सियासत देख लें, अपना तर्ज मईशत देख लें,
तमाम के तमाम में सवालात ही सवालात हैं और जवाबात हैं कि मिल नहीं रहे। ढूंढने की कोशिश भी करते हैं तो आप पे एक बोछाड़ मुख्तलिफ हलकों की जानिब से आ जाती है और वो उन जवाबात को ढूंढने के बजाय नित नए सवालात आपसे कर बैठते हैं। बहरहाल एक मरतबा फिर पेशावर आपका शुक्रिया, खैबर पख्तूनख्वा आपका शुक्रिया। मेरा बहैसियत निगरान वज़ीर आज़म में इस मनसब में आने का पहला दिन और इत्तेफाक है, लेकिन ये पहला है, इंशाल्लाह आखिरी नहीं होगा और हम तसलसल के साथ एक दूसरे के साथ रबते में रहेंगे। आप हमारी तरफ आएंगे, हम आपकी तरफ आएंगे। मसाइल जितने भी हैं उनको गुफ्तगू शुनीद से सुनेंगे, हम आपकी बात सुनेंगे, आप हमारी बात सुने। और जैसे एक घर का माहौल, मैं यहाँ पर हमारी जो केयरटेकर कैबिनेट है उनको अप्रिशिएट करता हूँ। उनके मुतालिक मेरा ये व्यू है कि बड़े केपेबल लोग हैं, ये बड़े डेडिकेटेड लोग हैं और इनको जो ये लिमिटेड मैंडेट मिला हुआ है इसमें ये अपनी कैपेसिटी के मुताबिक इंतहाई तंदई और ईमानदारी के साथ आपकी खिदमत करेंगे। और जहाँ जहाँ आप समझते हैं कि ये डिलीवरी में कहीं कोताही अगर किसी को मेरिट पे नज़र आती है, हमारे पास एक वाइज लीडरशिप चीफ मिनिस्टर साहब की सूरत में मौजूद है, बाकी लोग भी उनकी टीम का हिस्सा हैं, ये विजिलेंट भी रहेंगे और ये इनकी आईनी और कानूनी जिम्मेदारी है कि जो ड्यूटीज़ मैंडेटेड हैं इनको उसको ये एग्जीक्यूट करेंगे। और इस मखसूस दौरानिये में जो कि महदूद वक्त के लिए है उसमें के तौर पर हुकूमत तर्ज हुकूमत करके जाएं ताकि आने वाले दिनों में जो आने वाली हुकूमतें हों वो भी इससे इस्तेफादा हासिल कर सकें और लार्जर जो पीपल डिलीवरी है, गुड है, उसके तहत हम अपनी अपनी तर्ज हुकुमरानी को ठीक कर सकें। बहुत शुक्रिया जी। है मर्ज डिस्ट्रिक्ट, वहां पर भी मसला है, हमारे आए दिन सेहत कार्ड का इशू होता है, क्या देकर जा रहे हैं आप? मैंने अभी आज की ब्रीफिंग में चीफ सेक्रेटरी निगरान वजीर आजम मनवर अल काकड़ के वाने सनत और तिजारत पेशावर में नुमाइंदों से गुफ्तगू। चाइना की विजिट से वापसी पे इन तमाम लोगों को इस्लामाबाद बुलाया और वहां पर हम एक इन्फॉर्म डिस्कशन करके जहां जहां पे फैसलों की जरूरत होगी उसको बहुत जल्द इस पर डिसीजन करके उसके इम्प्लीमेंटेशन में जाएंगे। रिट उस लिहाज से उस तरह कायम नहीं है, खसूसन कबायली अजला में लोगों के घर अगर कोई एक तो है ना जर्नल फिजा, मुझे अभी तक जियो न्यूज की एक भी रिपोर्ट नहीं मिली है जिसमें पता लगा हो कि लोगों के घर जल रहे हैं। यार अब मुझे क्यों भेजते हैं, लोगों को भेजे, आपने लोगों को इन्फॉर्म करना है, सिर्फ मुझे तो नहीं इन्फॉर्म करना है। आपका काम, आपसे मुराद आपकी जात नहीं है, जो इंफॉर्मेशन के डोमेन में होते हैं ना वो पब्लिक को इंफॉर्मेशन भेजती है और पब्लिक हमें कहती है। मैंने अभी तक नॉर्थ वजीरिस्तान से कोई रिपोर्ट, बाजवड़ से कोई रिपोर्ट और अगजई से कोई ऐसे रिपोर्ट नहीं देखी या सुनी, हो सकता है वो जहां पे लोगों के घर जलाए जा रहे हैं, एक घर, दो घर, तीन घर, ये आइसोलेशन में अगर वाकया हो, ये एक नौयत का वो है इवेंट है। और एक है जैसे आपने सवाल किया ना, जैसे 2000 घर, 200 घर, 225 घर, 2025 घर, ये घर के घर जल रहे हैं, इस तरह की कैफियत मेरे ख्याल में नहीं। और अगर होते तो बहुत अलार्मिंग बात है, फिर तो फौजकशी कर देनी चाहिए। लेकिन अगर ऐसी सूरत हाल नहीं है और आइसोलेटेड वाकयात हैं, वो भी मैं आईजी साहब से भी और चीफ सेक्रेटरी साहब दोनों को कहूंगा कि हमें रियलिटी बेस्ड कोई जो रिपोर्ट है, क्योंकि ये इदारे इसलिए हैं, इंटेलिजेंस आउटफिट्स हैं कि हमें इनपुट्स दें
और जहाँ जहाँ कोई मखसूस इस तरह के कोई कल्प्रट्स जो लोगों की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुँचा रहे हैं उसके तदारक भी करेंगे और उसको हम काउंटर भी करेंगे इंशाल्लाह। क्या रुकावटें अभी तक आ रही हैं कि वो मसले हल नहीं हो रहा है, जो अफगानियों को वापस भेजा जा रहा है तो इससे भी फॉरेन पॉलिसी पर तो ख़राब असर पड़ रहे हैं, क्योंकि जंग की वजह से वो पहले भी आए थे, दोबारा भी आए हुए हैं, और जिस तरीके से उनको वापस भेजा जा रहा है तो उनके मसले हैं। क्योंकि मैं सवाल समझ लूँ ना था कि फिर आप क्या समझना या पूछना चाह रहे हैं कि TTP और मुज़ाकरात में क्या रुकावट है? जो रुकावट है उसमें आ रही है कि आप लोग जो अभी प्लेन, सबसे बड़ी रुकावट ये इरादा किसका है बात करने का? हम तो कोई बात नहीं करना चाह रहे उनसे। कौन सी रुकावट, किस चीज़ की रुकावट? रुकावट उस चीज़ में होती है जब मैंने इस दरवाजे से निकलना और सामने ये लोग बैठे हों। आपको किसने कहा है कि हमारा इरादा है TTP के साथ बात करने का? रोजाना की बुनियाद पे आप देख नहीं रहे हैं कि उनके लोग मारे जा रहे हैं, हमारे लोगों की शहादतें हो रही हैं। कौन सी रुकावट, कौन सी बातचीत? देखिए मेरे भाई, वो मेरे बच्चे मार रहे हैं, मैं उनको मार रहा हूं। आप हो सकता है यहां के एक मखसूस हालात में आप ये नहीं कह सकते या नहीं कहना चाहते, मैं उसको अंडरस्टैंड करता हूं। रियासत पाकिस्तान इतनी तकड़ी है कि वो इंशाल्लाह TTP के साथ लड़ेगी, एक नहीं 100 साल तक। अगर ये ऐलान मुझसे नॉर्थ वजीरिस्तान में कराना है तो वहां लेके जाए, और अगर साउथ में कराना है तो वहां लेके जाए। कोई भी अपनी खुशफहमी, मैं मर जाऊंगा ना, पाकिस्तान नहीं मरेगा, ये याद रखना। डेडलाइन दी गई है कि गैर कानूनी मुकीमों को वापस किया जाएगा, तो पूरे पाकिस्तान से लोड पिशावर पर आ रहा है, तो उस सूरत में क्या स्ट्रेटजी बनाई गई है कि पिशावर सब आएंगे फिर यहां से निकाला जाएगा, और जो ACC कार्ड होल्डर है या PUR कार्ड होल्डर है उनके लिए क्या हिकमत है? एक तो जुमले सही है, अफगान मुजाहिदीन कौन है जिनको हम निकाल रहे हैं? महाजरीन का अफगान महाजरीन को कौन निकाल रहा है? ये किसने आपको कहा है? जो गैर कानूनी मुकीम है उनके वाले। अब ठीक बात है। तो देखो, आप लोगों ने मुझे कहा तो उर्दू में बात करो, खुद तो पहले उर्दू ठीक करो। उर्दू में गैर कानूनी मुकीम, जिसने सकूनत इख्तियार की हुई, जिसका कोई कानूनी जवाज नहीं है, उसको वापस करने में, और जिसने बहैसियत महाजर सकूनत इख्तियार की हुई है उसको वापस करने में, इतना 17 लाख महाजर जिन्होंने यहाँ पे सकूनत इख्तियार की हुई है, आपके सवाल के तनाजुर में परेशान हो जाएंगे, और फिर मेरी सारी टीम इस सफाई में लग जाएगी कि नहीं जी, हमारा ये मकसद नहीं था और हमारा वो मकसद, और साथ में आपके दोस्त भाई हम पे इल्जाम लगाएंगे कि कभी कुछ कहते हैं और कभी कुछ कहते हैं। प्लीज, मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि जो कहा जाए उसको एक तो वैसे ही समझा जाए जैसे कहा जाए, दूसरा उसको वैसे ही रिपोर्ट किया जाए जैसे कहा जाए, और दूसरा जो पूछा जाए और उसके नतीजे में जो कहा जाए उसमें भी जबान की जो एक बुनियादी तनासुब है, जिसमें कहने और समझने का जो मफहूम है इसके सफर का तकाजा पूरा किया जाए। एक मिनट, मैं उनको बता रहा हूं। एक तो जब तक मेरी दरख्वास्त होगी, जिसको इजाजत दी जाए वो सवाल करे, जिनका सवाल का जवाब मुकम्मल हो, ये तो कॉमन एथिक्स है। नहीं, आपने मेरे वक्फा मैंने नहीं किया था, मैं तो अभी तक जवाब दे रहा था। जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम लोग हैं, हमारी पॉलिसी है उनको वापस भेजने की, और इंशाल्लाह हम भेजेंगे। ये एक हफ्ते या दो हफ्ते या तीन हफ्ते का काम नहीं है, इसमें सूबों के भी अपने चैलेंजेस हैं, सूबों ने हमारे साथ शेयर किए हैं, वफाक अपने अंदाज से इसको देख रहा है, बाकी सूबे भी देख रहे हैं। इसमें हम एक ऐसी रैशनलाइज पॉलिसी इम्प्लीमेंट करेंगे जिसमें किसी एक मखसूस सूबे पे इसका फाइनेंशियल बोझ ना पड़े, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव एनार्की की तरफ ना जाए, और ये तमाम चीज़ें इस अंदाज में होंगी कि ये स्मूथ इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जाए। साथ में जो अफगानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात हैं, हम इस बुनियाद पे कोई उनसे तर के ताल्लुकात करने की तरफ नहीं जा रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि हमारा ताल्लुक उनके साथ जो मुरव्वजा उसूल हैं बैनुल अक़वामी, जिसमें वीज़ा का तरीक़ाकार होता है, जिसमें पासपोर्ट का तरीक़ाकार होता है, उस तरह की आमद और रफ्त का निज़ाम जो है हमारे और उनके बीच में
اسٹیبلش ہو. اس کا فائدہ ہم سمجھتے ہیں پاکستان کی ریاست کو ہے سب سے پہلے, اور ساتھ میں ان کو بھی ہے, اور ہمارا ایک صحت مند تعلق اپنے ہمسائے سے ہوگا. یہ ہمیں ایک غیر صحت مند تعلق لگتا ہے. جی بتائیے, ایک تو میرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ کیا آپ کو جنوری کے مہینے میں, جو جیسے کہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے بائی دا لاسٹ ویک آف جنوری, کیا آپ کو الیکشن نظر آ رہے ہیں؟ کیونکہ یہ سیاسی جماعتیں تحفظات کے اظہار کر چکی ہیں کہ بعض علاقوں میں سنو فال ہوتی ہے, ہارڈ ویدر ہوتا ہے, نہیں ہو پائیں گے. ایک دوسرا, 21 تاریخ کو میاں صاحب آ رہے ہیں, میاں نواز شریف, ان کے استقبال کی کیا تیاری ہیں؟ ان کے استقبال کے لیے آپ کو بھیجوں گا. میں نے کیا, میرے بھائی آپ دیکھیں, کوئی نگران حکومت, کوئی بھی اگر شخصیت اس طرح آ رہی ہو, اس کے استقبال کے لیے کیا کرتی ہے جو میں کروں؟ تو میرے خیال میں میرا یہ سوال اس عدالت سے پوچھتے ہیں, ہم سے کیوں پوچھتے ہیں؟ نہیں, ہم گورنمنٹ کی سطح پہ کیا کریں, آپ تجویز بتائیں کیا اور ہمیں کیا کرنا چاہیے. ایک عدالتی فیصلے کے تحت وہ گئے ہیں, ملک کے 3 مرتبہ وزیر اعظم رہے ہیں, وہ واپس جب لوٹیں گے یہاں پر, یہی تو مسئلہ ہے نا کہ چند جو قوانین کا نفاذ ہے اس کا رواج شاید قوانین کہیں گے, اس قوانین کے تحت نگران حکومت جو ہے نا, میں بفرض مال کہتا ہوں کہ جی میٹنگ کال کریں. یہ جو میٹنگ کال کریں کا میرا جملہ ہے نا, وہ لا کے فریم ورک میں ہے. مجھے, میں مجوزہ اتھارٹی بن گیا ہوں اور اس مجوزہ اتھارٹی کے نتیجے میں میں وہ کال کرتا ہوں, تو جو قوانین ہمیں کہیں گے وہ ہم کر دیں گے. اور جہاں تک جنوری کے مہینے کا تعلق ہے, مختلف سیاسی جماعتوں کے مختلف آراء اس متعلق ہیں, ہوتی ہیں. ہمارا جو قانونی مینڈیٹ ہے اس کے تحت جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کہے گا وہ 31 دسمبر کہے گا یا کوئی اور دن اور تاریخ کا تعین کرے گا, ہم اس کے مطابق اعلان کو مد نظر رکھتے ہوئے جو اپنی تیاری ہے وہ مکمل کریں گے اور چلے جائیں گے الیکشن میں. ختم. پوچھنا یہ تھا کہ ٹی ڈی پی کے حوالے سے تو آپ نے بالکل رد کر دی, سیکیورٹی اداروں نے بھی ان کو کیا ہے. ابھی جو ریاست اور حکومت بار بار مطالبہ کر رہی ہے کہ وہاں پہ جو پناہ گاہیں ہیں ٹی ڈی پی کی, اس کو کنٹرول کیا جائے, ریاستی سطح پر سفارتی سطح پر بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے, کتنی حد تک وہ کنٹرول ہوئے ہیں؟ کیونکہ ابھی تک وہ حملے جاری ہیں اور وہاں سے یہ بھی بتایا جائے کہ وہاں پہ سپورٹ بھی مل رہی ہے. ساتھ ہی ابھی ریفیوجیز کی بات کی آپ نے, تو اس پر بھی وہاں پہ ریزنٹمنٹ دیکھی جا رہی ہے, باقاعدہ سفارتی سطح پر اس پر خفگی کا اظہار کیا گیا ہے, ناراضگی کا اظہار کیا گیا ہے, انسانی حوالے دیے گئے. کیا سمجھتے ہیں وہ سفارتی جو پریشر بلٹ اپ کیا گیا تھا افغان گورنمنٹ پہ, کتنا رد عمل آیا, کتنا فائدہ ہوا اس کا؟ تھینک یو. دیکھیں, ایک تو سفارتی حوالے سے کتنی بات کہنی ہے, کہاں کہنی ہے, کیسے کہنی ہے, اس کا اختیار حکومت اور ریاست کے پاس رہنا چاہیے. کچھ کہنا چاہیے اور بہت کچھ نہیں کہنا چاہیے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ کے جواب دینے کی کوشش کروں گا. افغان حکومت کی طرف سے کتنا تعاون ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا ہے, میرے خیال میں ہم امید رکھتے ہیں کہ ہم ایک بہت کنسٹرکٹیو اور صحت مند تعلق کی طرف ایک دوسری ریاست کے ساتھ جائیں گے. افغانستان کے اپنے مسائل ہیں, اپنے چیلنجز ہیں, ہم بھی سمجھتے ہیں. افغانستان میں $3,000 کے قریب لگ بھگ خرچ ہوئے, ارب ڈالر خرچ ہوئے, اور پوری دنیا وہاں پہ موجود رہی, اس کے باوجود وہ بہت سارے جو گروہ تھے اس طرح کے ٹرر کے, ان کو کنٹرول نہیں کر سکے. اب جو کل تک ملیشیا ان سے لڑ رہی تھی وہ حکومت میں آ گئی, اب عملی طور پہ حکومت ان کے ہاتھ میں ہے. کیا اس طرح کی حکومت سے کتنی امید رکھنی چاہیے, کتنی ایکسپیکٹیشن رکھنی چاہیے, ہم بھی یہاں پر ظاہر ہے اس تمام چیزوں کو, اس پہ غور و فکر کر رہے ہیں اور اس کے مطابق ہی فیصلہ سازی ہو رہی. یہ لوگ واپس جائیں گے, یہ ہم کسی دشمنی, ضد, اناپرستی یا بدلہ لینے کی کیفیت میں نہیں بھیج رہے ہیں ان کو. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی 70-50 سال سے جو یہاں پہ قانونی سکونت اور غیر قانونی سکونت تھی, جس کی وجہ سے ہمارے سماجی مسائل ہم پہ پیدا ہو رہے ہیں, سوشل ایلز پیدا ہو رہی ہیں, کرائم اور ٹیررزم کے حوالے سے ہمارے
रियासत को बहुत सारे चैलेंजेस हैं और इनमें से जो कम्युनिटी है इनकी बहुत सारी पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन भी है। क्या इन तमाम लोगों को हम क्राइम और टेररिज्म से झोंक रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं झोंक रहे, लेकिन एक हिस्सा ऐसी मनफी सरगर्मियों में भी सरगर्म अमल है जो मस्बत सरगर्मियों में कंट्रीब्यूशन कर रहा है, कारोबार कर रहा है, नौकरी कर रहा है, ज़रात के पेशे से वाबस्ता है। न मुझे उसकी अच्छाई का पता लग रहा है, न ये दूसरे तबके की बुराई का पता लग रहा है, क्योंकि ये किसी डेटाबेस में ही नहीं है। ये किसी, मैं ये काम अपने लिए कर रहा हूं, ये ना मैं अफगानिस्तान को नाराज करने के लिए कर रहा हूं ना उनको खुश करने के लिए कर रहा हूं। ये पहले मेरा मसला है और मुझे अपने मफाद में जो भी नजर आएगा वो मैं करके रहूंगा, ये क्लियर होना चाहिए। अब इस पॉलिसी में जहां जहां जो चैलेंजेस आएंगी, जहां जहां पे कमियां कोताहियां होंगी, जहां पे हमारे अपने इरादे इदारे घर के अंदर रहकर गुफ्तगू करेंगे कि क्या क्या तब्दील होना, कोई फिक्स्ड नहीं होती है इस इमारत की तरह, उसमें जरूरत के मुताबिक जहां तब्दीली की नीड होगी हम उसको तब्दील करेंगे, लेकिन ऑब्जेक्टिव हमारा क्लियर है कि हम एक लॉफुल रेगुलेटेड मूवमेंट अपने तमाम हमसायों के साथ, खुसूस तौर पे अफगानिस्तान के साथ इंशाल्लाह एस्टेब्लिश करेंगे। इंटरनेशनली इस वक्त अगर देखें पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का, मेरा नाम ज़ाहिर शाह सिराजी जी, मैं बोल टीवी को रिप्रेजेंट करता हूँ। पाकिस्तान की रियासत का इसराइल के अंदर जो फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ एक मुसलमानों की नस्ल कुशी हो रही है, बीइंग ए न्यूक्लियर स्टेट पाकिस्तान दुनिया का वाहिद इस्लामी डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर स्टेट है, तो रियासत की क्या पॉलिसी उस हवाले से कंडमनेशन के अलावा आप क्या चाहेंगे कि इस सूरत हाल को कैसे टैकल किया जाए, और इंटरनेशनल कम्युनिटी एज वेल एज आप ओआईसी से क्या एक्सपेक्ट करते हैं, कोई उस हवाले से रियासत जो है उसके इजलास के हवाले से, या अपने जो दोस्त ममालिक हैं अरब ममालिक हैं दूसरे अपने इन्फ्लुएंस को इस्तेमाल कर रही है, और क्या अभी तक जो है किया गया है? आपकी बतौर एक जिम्मेदार शहरी अपनी रियासत को क्या तजवीज़ है कि क्या करना चाहिए उसको? जरूर मेरे ख्याल में आई वुड हैव जो मैं कर सकता था इन टर्म्स ऑफ डिप्लोमेटिक, इन टर्म्स ऑफ अपने जो रियासती जिम्मेदारी के तहत अपने इस्लामी ममालिक है, ओआईसी का फोरम है हमारे पास, बाकी फोरम्स हैं, यूएन का फोरम है, तो जो हम कर सकते हैं वो करते। मेरा अगर आपकी जगह मैं बैठा होता, ठीक, मैं तजवीज़ आपकी पूछी है, वैसे तो शहरी ये जो कुछ आप करते मेरी जगह पर वही सब कुछ हो रहा है, तो लिहाजा इत्मीनान रखें कि ओआईसी भी कॉन्टैक्ट हो चुका है, इसलिए मैं सोचा था कि हो सकता है कोई ऐसी चीज़ हो जो हम नहीं सोच रहे या नहीं कर पा रहे वो आप करते, तो इसलिए उसको कंसिडरेशन में मैंने रखा। जब आपने मुझे अपनी ताकत का एहसास दिलाया तो मुझे लगा ऐसा, वो ये तमाम चीज़ें हम कर से डॉलर 280 से भी नीचे आ गया है, आवाम को रिलीफ के लिए क्या इकदाम हो रहे हैं? आवाम को सबसे बड़ी रिलीफ ये कि 4,000 अरब रुपए आपके ऊपर जो कर्जा था वो कम हो गया, 4,000 अरब रुपए आपकी और मेरे जेब से निकलने थे अदायगी के लिए, इस डॉलर के नीचे आने से वो हमने नहीं देने। अभी इंशाल्लाह बहुत जल्द पेट्रोल की नई कीमतें आएंगी, 240 से 160 रुपए किलो चीनी आ गई है, ये रिलीफ भी मेरे ख्याल में आवाम को है। घी की कीमतें कम हो गई हैं, जो बाकी अशियाए खुर्द व नोश हैं उनमें से बहुत सारी चीज़ों की कीमतों में फ़र्क आया है, ये तमाम रिलीफ आवाम को ही जा रहा है, लेकिन इसका जिक्र कम हो रहा है, और मैं चाहूँगा कि इसका जिस हद तक हुआ है उस हद तक ज़रूर जिक्र हो, जहाँ होना चाहिए उसका भी निशानदेही होनी चाहिए कि और बेहतर हो, लेकिन अल्लाह के फजल से आहिस्ता आहिस्ता वो सफर शुरू हो गया। हुकूमत का जो मैंडेट है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए, तो इस बारे में कैटेगर हुकूमत की क्या पॉलिसी है जो अक्रॉस द बोर्ड सबको लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए, इस हवाले से जरा कमेंट करें सर। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जितनी जमातें रजिस्टर्ड हैं उन सब को ये इख्तियार हासिल है कि वो अपने कैंडिडेट्स फाइल करें,
कोई ऐसी जमात अगर आपको पता लगे कि वो रजिस्टर्ड है और उनको इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जा रहा, तो पीएम ऑफिस खत लिख दीजिएगा, मैं इंश्योर करूंगा कि ऐसा ना हो। चुनाव वजीर अजम साहब दबाजावल चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ नेता तस्ती मुशवर कर